हेलो एवरीवन, हमारे यूट्यूब चैनल गीत इवेंट्स में आप सभी का स्वागत है। बारिश के मौसम में शादी की प्लानिंग तो डेकोरेशन होना चाहिए कुछ खास। देखिए कुछ स्टनिंग और प्रैक्टिकल डेकोर आइडियाज जो बारिश में भी आपका फंक्शन बनाएंगे मेमोरेबल और स्टाइलिश। आज के वीडियो में हम देखेंगे इंडोर शादी या एंगेजमेंट के लिए कुछ खूबसूरत और ट्रेंडी डेकोरेशन थीम्स। इस थीम से आपका फंक्शन बनेगा इंस्टाग्राम वर्दी, वो भी बिना बारिश के टेंशन के। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
बारिश भले ही मौसम को बदल दे, लेकिन सही डेकोरेशन आपके फंक्शन को और भी खास बना देता है। तो सीजन के साथ चलिए और चुनिए ऐसे डेकोर जो हो फोटोजेनिक। प्लान कीजिए स्मार्टली और बनाइए अपने रेनी वेडिंग को यादगार। वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मैं मिलती हूँ आपको अगले वीडियो में। तब तक के लिए टेक केयर एवरीवन, बाय बाय।